तो मेरे भाई, अगर आप भी किसी पर्सन को, किसी दोस्त को व्हाट्सअप पे वीडियो कॉल कर रहे हैं और वीडियो कॉल करते टाइम जो आपकी आवाज़ है वो सामने वाले को नहीं सुनाई दे रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है जिससे कि आपकी आवाज़ उसे सुनाई पड़ जाए। तो बहुत ही आसान तरीका है, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, बस ध्यान से देखना है। सबसे पहले आपको जो व्हाट्सअप ऐप है आपकी, इस पर 1 सेकेंड्स के लिए अपनी उंगली दबा के रखनी है इस पर। अभी आपको कुछ इस तरीके से एक आई बटन देखने को मिलेगा या फिर लिखा हुआ मिल सकता है ऐप इन्फो, क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद व्हाट्सअप को फोर्स स्टॉप करें एंड क्लियर डेटा का एक ऑप्शन होता है, यहाँ पे क्लिक करें। एंड यहाँ पे ऑप्शन आएगा क्लियर कैश, ओनली क्लियर कैश करना है, क्लियर डेटा भूल कर भी नहीं कर देना। उसके बाद एक ऑप्शन होता है ऐप परमिशंस करके मिलेगा या फिर परमिशंस के नाम से मिलेगा, इस पर क्लिक करें। आपको देखना है कहीं आपका जो माइक्रोफोन है, ये देखिए इस तरीके से माइक्रोफोन होता है, डोंट अलाउ हम इसे कर देते हैं। तो हो सकता है इस तरीके से आपका जो माइक्रोफोन हो डोंट अलाउ लिस्ट में पड़ा होगा, परमिशन नहीं दे रखी होगी, तो नॉट अलाउड लिस्ट में देख लेना है सही तरीके से। जो भी यहाँ पे सेक्शन बचते हैं सबको अलाउ करके परमिशन दे देनी है, ठीक है। अब हमारा माइक्रोफोन भी अलाउ हो चुका है, जो भी यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं सबको अलाउ करना है, परमिशन देनी है। मतलब नॉट अलाउड वाले सेक्शन में कुछ भी ऑप्शन नहीं होना चाहिए। उसके बाद बाहर निकले एंड अभी आपको एक काम और करना है, जो आपके फ़ोन में प्ले स्टोर है उसको ओपन कर लेना है। एंड यहाँ पे आपको देख लेना है प्ले स्टोर ओपन करके, अगर आपकी व्हाट्सअप के अंदर कोई अपडेट आया हुआ है तो व्हाट्सअप को अपडेट ज़रूर करना है। हो सकता है आप ओल्ड वर्जन ही यूज कर रहे हो, तो अपडेट करना ज़रूरी होता है, नहीं तो प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर अपडेट आया हुआ है तो अपडेट करें, अपडेट नहीं आ रखा तो कोई बात नहीं, बाहर निकल जाए। देन आपको क्या करना है, या तो आप एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हैं या अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड पे 30 सेकंड्स के लिए कम से कम लगाएं, 30 सेकंड्स के लिए। उसके बाद हटा दें एंड जो बैकग्राउंड में आपकी ऐप्स रन कर रही हैं कुछ इस तरीके से, उनको क्लियर कर दें। खास तौर पे व्हाट्सअप को ज़रूर हटाएं बैकग्राउंड से, इस तरीके से हटा दें और वापस अपनी व्हाट्सअप को स्टार्ट करें, ठीक है, ऐसे। अब आप जिसको भी वीडियो कॉल करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, आपकी आवाज़ जो नहीं जा रही थी वो जाना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, 100%। तो वीडियो में दी गई जानकारी कितनी इन्फॉर्मेटिव रही कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो से रिलेटेड कोई अदर क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।